गहरा लंबा सांस लो मैम। हाँ, छोड़ो बाहर। ये पेन है। यस। हाँ, एक गहरा लंबा सांस लो मैम। हाँ हाँ, छोड़ो बाहर। मैम आप मैम बॉडी बिल्कुल लूज रखिएगा, हाथ दोनों नीचे। एक लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बाहर, छोड़िए छोड़िए छोड़िए। ब्रीद इन। हाँ, ब्रीद आउट मैम। हाँ, वेरी गुड, रिलैक्स रिलैक्स। हाँ, ब्रीद इन। हाँ, ब्रीद आउट। हाँ, वेरी गुड। लंबा सांस लो मैम, छोड़ो बाहर। हाँ मैम, एक लंबा सांस लो। ओपन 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 ओपन। हाँ, लंबा सांस लो मैम। हाँ, गहरा लंबा सांस लो, छोड़ो बाहर। इसको मैं थोड़ा सा रिलीज करता हूँ। Okay. थोड़ा सा फॉरवर्ड बेंड करिए ऐसे। एक लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बाहर, छोड़िए छोड़िए छोड़िए। वेरी गुड। ये मैम की हम लोग थोरेसिक स्पाइन को रिलीज कर रहे हैं, क्योंकि कई पेशेंट हैं जिनकी थोरेसिक स्पाइन पूरी टाइट हो जाती है, तो ये हम लोग थोरेसिक स्पाइन मैम की पूरी रिलीज कर रहे हैं। हाँ, बाजू को लूज। हाँ, फील फ्री। हाँ, लंबा गहरा सांस लीजिए मैम, छोड़िए बाहर। हाँ, ये छोड़िए। वेरी। एक लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बाहर। हाँ, लीजिए ऊपर, छोड़िए। हाँ, वेरी। ये पेन है मैम आपको? हाँ जी ये सर। पेन है। एक लंबा सांस लीजिए मैम, छोड़िए बाहर, छोड़िए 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 छोड़िए। हाँ मैम, फिर से लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बाहर, छोड़िए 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 छोड़िए। बॉडी लूज। हाँ, ब्रीद इन ब्रीद इन। हाँ, ब्रीद इन। हाँ, ब्रीद आउट। वेरी गुड। हाँ, एक लंबा सांस लीजिए मैम, छोड़िए बाहर, छोड़िए। बस। हाँ, छोड़ो बाहर, छोड़ो छोड़ो छोड़ो। हाँ, ब्रीद आउट रिलैक्स। हाँ, फिर से मैम एक लंबा सांस लीजिए। हाँ, छोड़िए बाहर, छोड़िए छोड़िए छोड़िए। जहाँ पूरी पैरास्पाइनल मसल्स पेशेंट की स्टिफ हो जाती हैं, तो इसको हम पूरा रिलीज करेंगे कि थोड़ी सी मैम की पैरास्पाइनल मसल्स नॉर्मल हो जाए और जो मैम को पेन आ रहा है वो पूरी तरह से चला जाए। फेस इधर देखिए मैम। आप मैम एक लंबा सांस लो। हाँ, छोड़ो मैम। हाँ, दोनों हाथों में आप हाथ पकड़ो ऐसे। फेस इधर देखो मैम। हाँ, एक लंबा सांस लो आप, छोड़ो बाहर। बहुत